अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। तो आज हम बनाएंगे आटे का हलवा, जो कि फ्लू, गला ख़राब और फीवर वगैरह, मतलब हमारा जिस्म भी दर्द करता है इस मौसम में, मौसम बदल रहा है अब, तो उसके लिए बहुत अच्छा है। तो चलें, मैं आपको इंग्रेडिएंट्स का बता देती हूँ। वैसे इंग्रेडिएंट्स मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिख दिए हैं, वहाँ से भी चेक कर लें। इंग्रेडिएंट्स में हमने लेना है 2 टेबल स्पून मैंने आटा लिए, और 2 टेबल स्पून ही मैंने चीनी ली है। अपने टेस्ट के मुताबिक डाल लें, कम डालनी कम डाल लें, ज़्यादा डालनी है ज़्यादा डाल लें। और ये मैंने लिया है अदरक पाउडर। इसे हम, मतलब मम्मा वगैरह तो सुंड बोलते हैं, तो मुझे इसका इतना ही पता है। तो मतलब सूखा हुआ अदरक होता है, ये उसका पाउडर बनता है, वो लिया है। तो ये हमने बिल्कुल एक चुटकी डालना है इसमें। और पानी का ग्लास मैंने लिया है, मैंने इतना पानी का ग्लास लिया है, ये देखें, मतलब भरा नहीं है, थोड़ा कम लिया है। तो इसमें वैसे डलता पूरा ग्लास है, लेकिन मैं थोड़ा डालती हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा पतला नहीं पसंद, मैं थोड़ा ऐसे ही खाती हूँ। और बाकी अगर आप लोगों ने पानी ज़्यादा डालना है, पूरा ग्लास पानी का डालना है उसमें, ठीक है। और हमें बाकी चाहिए घी, जिसके अंदर हमने आटे को भूनना है। और ये आपको 1 टेबल स्पून से 2 टेबल स्पून की ज़रूरत पड़ेगी, ज़्यादा घी नहीं लगेगा। देसी घी लिया है मैंने, आप लोग दूसरा घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वैसे देसी घी में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। देसी घी से भी नज़ला ज़ुकाम गला ख़राब वगैरह ठीक हो जाता है। तो चलें, हम अब बनाते हैं हलवा। तो ये हमने ले लिया है पैन, तो इसमें मैं डाल दूँगी आटा। फ्लेम हमने कर लिया ऑन, लो फ्लेम रखना है, ठीक है। तो इसमें मैंने आटा डाल दिया, उसके बाद हमने इसमें डालना है घी। हाँ जी, तो घी मैंने डाल दिया है, अभी मैंने सिर्फ 1 टेबल स्पून डाला है। तो इसको हम मेल्ट कर लेते हैं, पहले इसमें भून लेते हैं इसको। जब ये मेल्ट हो जाएगा, हमें पता लग जाएगा कि इसमें और घी की ज़रूरत है कि नहीं है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये घी हमारा कम है, तो हम इसमें 1 टेबल स्पून और डालेंगे। ये इसको हमने कर लेना है ब्राउन। आटा तो पहले ही ब्राउन होता है, लेकिन जब हम इसमें पानी डालते हैं तो ये क्या कहते हैं, लाइट ब्राउन सा शेड देने लग जाता है, तो वो ना कच्चा कच्चा फील होता है। तो वो कच्चा कच्चा नहीं रखना, हमने इसको थोड़ा ज़्यादा पकाना है। कच्चे कच्चा जो होता है ना, वो इतना मज़े का नहीं बनता। जिसको हम थोड़ा ज़्यादा ब्राउन करके बनाते हैं ना, वो मज़े का बनता है। ये हमारा आटा मिक्स हो गया। इसमें थोड़ा सा और घी डलेगा, क्योंकि ये ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट चीज़ नहीं बनी अभी। मैंने हाफ स्पून और डाला है, ये देखें। अब आ रही है, ये चीज़ होनी चाहिए, देखें आप लोग, सेम ऐसा बनना चाहिए। मतलब घी इतना डालना है कि ऐसा आटा इस टाइप का हो जाए। जब आटा इस टाइप का हो जाएगा, अब हमने इसमें अदरक पाउडर डालना है। ये था हमारे पास अदरक पाउडर, ये हमने इसमें डाल दिया, ठीक है। ज़रा सा इसको हिलाएं। अब इसमें चीनी भी ऐड करते हैं।
ये देखें चीनी कुछ कुछ मिक्स हो गई है, कुछ नहीं हुई, लेकिन इसमें हम पानी साथ ही डाल देंगे क्योंकि ये इससे पहले ज़्यादा ब्राउन हो पानी हमने डाल देना है। थोड़ा सा और पकाएंगे क्योंकि इसकी फ़ाइनल लुक यही होती है। मैं दिखाती हूँ ज़रा कैमरे में, इसका रियल शेड अभी भी नहीं आ रहा। ये साइड्स नज़र आ रही है ना, ये रियल में ऐसा है। तो इस कलर का ही हमें चाहिए। बहुत लाइट सा जो शेड होगा ना उसका टेस्ट नहीं इतना अच्छा बनेगा। और एक और बात, जो लोग चाहते हैं ना कि उनका वेट गेन ना हो वो इसे रात को सोने लगे मत खाएं, क्योंकि इसे रात को सोने लगे जो लोग खाते हैं उनका वेट गेन हो जाता है इससे। तो इसलिए ज़रा एहतियात करें, जिसने वेट गेन करना है वो रात को सोने लगे खा ले, और जिसने वेट गेन नहीं करना वो रात को सोने लगे ना खाए। अब हमने डाल देना है इसमें पानी। हाँ जी, फ्लेम कर दिया है मैंने बंद। तो इसमें हम पानी डाल देंगे। अब हम हिला रहे हैं। मुझे याद नहीं रहा कि मैं क्या कह रही थी बीच में, उसके लिए रियली सॉरी। इसको अब हमने ना फ्लेम कर देना है ज़रा मीडियम सा। अब फ्लेम को ना हमने थोड़ा तेज़ कर देना है, स्लो नहीं रखना। हाँ, मुझे याद आ गया, मैं ये कह रही थी कि जो लोग तो ट्रेन है ना कुकिंग में, और जिन लोगों को ये पहले से बनाना आता है या वो हलवा बनाते रहते हैं, तो वो लोग क्या कहते हैं ना, चूल्हा चलता रहने दें और साथ ही पानी डाल दो। मैंने क्या कहते हैं चूल्हा बंद करके डाला है क्योंकि मैं साथ साथ हिलाना वाले काम जो होता है ना वो फिर नीचे लग जाता है। और मेरे पास तो थी, मैं काफ़ी बार बना चुकी हूँ, मैं खाती भी हूँ, तो इसलिए मैंने क्या कहते हैं ये दूसरी चीनी डाल ली थी, पिसी हुई नहीं थी। तो हो सके तो आप पिसी हुई चीनी यूज़ करें, वो जल्दी मिक्स हो जाएगी। और कुछ लोगों के साथ ये भी इशू होता है कि उनकी चीनी अगर वो पहले मिक्स नहीं होती ना उस अंदर आटे के, तो वो जब पानी डालते हैं ना तो डलियाँ सी बन जाती हैं और वो डलियाँ ख़त्म नहीं होती। इस तरह हम पानी डालें ना डलियाँ बनती हैं वक्ती, तो लेकिन वो ख़त्म हो जाती हैं करने पे जब हम इसे हिलाते हैं। तो अगर किसी की बार बार डलियाँ बनती हैं, मतलब चीनी सही से मिक्स नहीं होती, तो वो ऐसे कर ले कि पानी जब डाले तो साथ चीनी डाल दे, कोई मसला नहीं है, चीनी बाद में भी डाल सकती है। बल्कि ज़्यादातर लोग मेरा ख्याल है चीनी बाद में ही डालते होंगे। तो बहुत ही आसान रेसिपी है। तो ये देखें बबल्स बन रहे हैं, बबल्स बनने लग गए हैं, मतलब ये पकने लग गया है। अभी ये थोड़ी देर में काफ़ी पूरी तरह से पकने लग जाएगा। जब ये पूरी तरह से पकने लग गया तो समझ जाए जी आपका हलवा तैयार है, और आप इसे प्लेट में डाल लें, खुद खाएं, बच्चों को खिलाएं, जिसकी तबीयत नहीं ठीक वो भी खाए। देखें मैंने चूल्हा थोड़ा तेज़ किया है क्योंकि जल्दी तैयार हो जाए। ये देखें, बस जब ये इस तरह होने लग जाए, बबल्स बनने लग जाए इसमें, तो समझ लें ये तैयार है। बस ये देखें हलवा हमारा तैयार है। इसको इतना सा रखना है, ये देखें बस। और अगर तो किसी बच्चे को खिलाना है तो फिर आप पानी थोड़ा ज़्यादा डाल लें, पूरा गिलास डालें। पूरा गिलास डाल लेंगे तो ये थोड़ा और नरम बन जाएगा। हलवा हमारा तैयार है। अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं, फ्लेम कर देते हैं बंद।
हमारा तैयार है, डिश आउट कर लिया है हमने इसको। ये चेक कर लें डिश आउट करने के बाद भी कितना पतला होना चाहिए कितना नहीं। इतना ही रखें तो ज़्यादा ठीक रहता है, और ये गरम गरम खा लें तो ज़्यादा मज़े का लगता है। ठंडा करके मुझे तो नहीं पसंद, आप लोगों की पसंद का अब मुझे अंदाज़ा नहीं है। तो लाज़मी बनाइएगा, लाज़मी ट्राई करिएगा, और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट में लाज़मी बताइएगा कि आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, फिर आएंगे और नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा सब। अल्लाह हाफिज़।